दोस्तों इसका हम ट्रीटमेंट जानेंगे, जैसा कि खांसी जो है कफ का ट्रीटमेंट हम जानेंगे। इसमें हम टैबलेट ले सकते हैं। इसका टैबलेट का नाम है क्लेवोम 625 mg, इसको हम बीड़ी ले सकते हैं। दूसरा इसका है डॉक्सिल 500 mg, बीड़ी इसको हम ले सकते हैं सुबह शाम। तीसरा टैबलेट है चेस्टन कोल्ड, बीड़ी इसको ले सकते हैं हम। इसका कैप्सूल इसमें ले सकते हैं सीटिल 500 mg, बीड़ी इसको हम ले सकते हैं। दोस्तों इसको अगर आप लीजिएगा तो पहले डॉक्टर की सलाह से लीजिएगा, ऐसे नहीं लेना है आपको, ठीक है, ओके। और इसका हम पाँचवा देखेंगे दोस्तों वाइसोलोन 5 mg, बीड़ी इसको भी सुबह शाम लेना है। और इसमें सिरप हम लेंगे रेसवान सिरप, एक ऐसी सिरप है जो हमारे चेस्ट में जितने भी इन्फेक्शन होते हैं उसको सही करता है अच्छे तरीके से, और यहाँ पे बहुत अच्छे से सॉल्व मतलब कि अच्छा तरीके से सही करेगा, ठीक है, ओके। थैंक्स दोस्तों, आशा करता हूँ इसको आपको समझ में आ गया। सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक, ओके।